अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप साहब। सो आज जो हमारे पास गाड़ी आई है Hyundai 2015 मॉडल। कस्टमर का कहना है कि गाड़ी मिसिंग कर रही है। जब मैंने स्कैनर लगा के चेक किया तो हाँ, इसका 4 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा था। सबसे पहले मैंने इसका कॉइल चेक किया, इग्निशन कॉइल, लेकिन वो ओके था। उसके बाद स्पार्क प्लग रिमूव किया तो स्पार्क प्लग इसका जो है डैमेज हो चुका है। और जिधर से स्पार्क प्लग जो स्पार्क निकालता है वो और आगे मेटल के साथ वो टच था। जब मैंने और बारीकी से चेक किया तो ये आप देख सकते हैं, ये पूरा अंदर से टूटा हुआ है, तो इस वजह से गाड़ी मिसिंग कर रही थी।